మనమందరం మొదట మన తలసాని శ్రీవాస్ రావు గారు ఈ నియోజకవర్గ ఈ మరొక ఇంచార్జ్ గారు సోదరులు ఎల్ఎంసి ప్రభాకర్ రావు గారు నాంపల్లి నియోజకవర్గ బాధ్యులు సోదరులు హరణ్ కుమార్ గారు आजത്തെ रात के यहां पे चावल इतने

इंफ्रास्ट्रक्चर डेवलपमेंट जस्टुटो मुद्दों को ना होना भविष्य तू लो मरीन भी मंच पर लो हाइड्रोबास को सब जेस्टम अधेड़ देगा पेड़वारी को सब जेस्टम अधेड़ भी सिर्फ़ ये मोक्तम हाइड्रोबास लो बदहार सीट लो चौबीस सीटों में से सोलह सीट ये गुलाबी कलुआ को और साहब को तो देखे पूरा हाइड्रोबास केसियार साहब फिर एक बार चीफ मिनिस्टर बना होंगे आप लोग यहाँ की आपकी की हिंदुस्तान को बात ये है कि जब में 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 आप सभी लोग हमें जगह कांग्रेस वोट मांगी, बस भी अगर कोई शादी कर रहा है तो उसको एक तोला सोना भी दे देंगे ऐसा करके बहुत कुछ करके वजीफा भी दे बढ़ा देंगे चार हजार दे को, हर महिला को महीने पे 2500 रुपया देंगे ऐसे काफी सारे चीज कहेंगे कांग्रेस पार्थ पार्टी असलम में वो ले ली उस वजह से हमारी हुकूमत हमारी सरकार जो की सी आसान की थी तीन तारीख दिसंबर तक उसको आज नहीं रहना पड़ा अब नई सरकार आई यहाँ पे रेवंत रेड्डी की सरकार भाइयों मैं याद दिलाना चाहता हूं आपको गठबंधन मार्ग के लिए चारा मॉडल जब भी हरिशेट को वही कुंटल ఇది చేస్తా అది చేస్తా అని చెప్పి మరి రేవంత్ రెడ్డి ప్రభుత్వం కాంగ్రెస్ ప్రభుత్వం అధికారంలోకి వచ్చింది నా పని కొంతమంది కాంగ్రెస్ కు ఓటు చేసింది నేను ఒకటే అడుగుతా ఉన్నా సమాధానం చెప్పాలి రేవంత్ రెడ్డి గారు బయట మెట్రో పిల్లల మీద పెట్టుకున్నాడు ఆరు గ్యారంటీల ఐదు అమలు చేసేసిన అంటున్నాడు చేసిందా లేదా మీరు చెప్పాలి ఇక్కడ ఎవరికన్నా ఇక్కడ ఎవరికన్నా బంగారం వచ్చిందా ఇసుకో సునామి

हमेशा से बिजली के वास्ते तकलीफ पानी के वास्ते तकलीफ फिर एक बार जब कांग्रेस हुकूमत आ का गई तेलंगाना में आज हैदराबाद में वही एक ही ये रेमत रेड्डी साहब छोटे भाई है इनके बड़े भाई एक और हैं एक और शिक्षक बोले वो बड़े भाई मोदी मोदी साहब आए दो हजार चौदह में बड़े बड़े बाबा फीके हो क्या क्या बोले सभु जय जय

यही बी आर एस पार्टी है आज कांग्रेस के लिए ना बहुत कुछ बोल रहे जैसे कि वही लड़ रहे हैं बीजेपी से मैं याद दिलाना चाहता हूं राहुल गांधी खुद अमेठी से बात है राहुल गांधी खुद अमेठी से बात है बीजेपी से लड़ने से रुख के हाल ही में जो असेंबली इलेक्शन हुआ उसमें बंडी संजय को किसने हराया बंडी संजय को किसने हराया बीआरएस से हराया अरविंद धर्मपुरी को किसने हराया घुर राव को तो किसने हराया किसने तो किसने हराया? तो हराया? भी में गया। वरना हरा भाइयों मैं एक चीज कहना चाहता हूँ बी आर एस जीत जाती गौशाल भी सिर्फ एक वजह से हम मार गए कांग्रेस ने जमी कैंड को खड़ा करके कांग्रेस को जमी कैने को खड़ा करके बीजेपी के राजा राजस्थान को जिता हूँ आप देख लीजिएगा एक नॉन लोकल को ले आके में जबरदस्ती आज बीजेपी को अगर किसी ने जिताया दोषा महल में वो सिर्फ कांग्रेस है एक और चीज भी मैं कहना चाहता हूँ आज कांग्रेस से लेडर आप काफी अच्छे अच्छे तकरीर कर रहे हैं कि हमें वोट दो बीजेपी से लड़ेंगे और खास हमारे मुस्लिम माइनॉरिटी भाई बहन आप सभी को हमें वोट देना है क्योंकि हमने है इस के, इस के के हिंदुस्तान हमारे भाइयों भाई बहनों खास हमारे के भाइयों मैं एक चीज पूछना चाहता हूं आपसे एक चीज पूछना चाहता हूं अगर कांग्रेस वाकई है अगर कांग्रेस वाकई गरीबों के बारे में फिक्र है उनको तो मैं पूछना चाहता हूं